नहीं है बिलफर्ज, तो आपके जो 1 टन के एसी की जो पावर होती है वो इंडोर में है। 1.5 टन के एसी की पावर भी इंडोर में रहेगी। लेकिन मित्सुबिशी और एप्ट्रॉन फॉरेन की कंपनीज हैं तो उनके अंदर पावर आउटडोर में दे रही हैं। कुछ कंपनियां पावर आउटडोर में देती हैं। वो क्या करती हैं, कार्ड इंडोर के अंदर कार्ड है उस पर लोड नहीं आने देती, कार्ड को अनलोड रखती हैं ताकि कार्ड खराब ना हो। ज़्यादातर कंपनियां कार्ड पे लोड देती है। 1 टन 1.5 टन के अंदर पावर इंडोर में होती है। 2 टन से ऊपर के जितने भी यूनिट्स हैं उसके अंदर पावर जो है आउटडोर। आपको पता नहीं अपनी 2 टन है, 2 टन 3 टन 4 टन 5 टन जितने भी आगे ऊपर जाएंगे पावर सारी आउटडोर में जाती है। अब यहाँ पर 1 टन की पावर आपको दिखाते हैं। 1 टन के अंदर क्या कंपनी क्या करती है, आपने क्या करना होता है, बड़ा सिंपल है। इसके अंदर इंडोर के अंदर पीसीबी होती है। पीसीबी क्या है, पीसीबी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड है। इसे कोई क्या क्या कहता है, कोई क्या कहता है, कोई कार्ड कहता है, कोई कुछ और कहता है। असल चीज़ है पीसीबी। पीसीबी क्या है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। इसके अंदर प्रिंट जो है उसके ऊपर सर्किट बोर्ड डिज़ाइन कर दिया गया है, इस वजह से कहते हैं प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। इंडोर के अंदर कंपनी ने ऑलरेडी सारे कनेक्शन किए हुए होते हैं। आपको कनेक्शन छेड़ने की जरूरत नहीं, ना 1 टन में, ना 1.5 टन में, ना 2 टन में, किसी भी नहीं। आपने सिर्फ उस सूरत में कार्ड को छेड़ना होगा जब कार्ड आपका फॉल्टी हो जाए, वरना आपका कार्ड का कोई ताल्लुक नहीं छेड़ने की। अब क्या करती है कंपनी, जहाँ पर 1 टन का यूनिट है यहाँ पर आपकी कनेक्शन कंपनी दे देती है लाइन, न्यूटन, लाइन, न्यूटन और 3 पॉइंट देते हैं। जो पॉइंट जिस तरीके से उसने पॉइंट इंडोर में दिए हैं बिल्कुल सेम आउटडोर में। अगर इंडोर में वो कहता है लाइन, न्यूटन कि 1 नंबर या 2 नंबर, और इसी तरह आउटडोर के अंदर भी 1 नंबर 2 नंबर और अर्थ देगा, सेम टू सेम होगा। आपने क्या करना होगा, इंडोर से तारे लेके आउटडोर के साथ मिला दें। उसके बाद पाइपिंग करनी है, पाइपिंग करके गैस खोल देनी है, यूनिट ऑन कर देना है। कितना सा काम है उसके हम 2 से 2,500 रुपये लेते हैं। बाकी डिपेंड करते लोकेशन पर ही यूज़ करेंगे। वहाँ पर हम रफ केबल यूज़ करेंगे जो सिर्फ सेंसर कंट्रोल पर काम करे, लोड नहीं होता उसके अंदर, पॉइंट आधा एम्पेयर भी लोड नहीं होता। समझ आए कि नहीं? इस वजह से उन पर मेन तार देना बेवकूफ़ी से कह देगा मैं गया साइडों पर जो मेन केबल है वही कंट्रोल वायर पे डाल दी है। अगर फ्लैश उसने डाली है क्या बचाया होगा उसने, अगर माले पर डाला है माले का पट्टा उसने क्लोज कर दिया होगा। हमेशा याद रखें जैसे बड़े यूनिट के अंदर कदम रखेंगे 2 टन के ऊपर 90% तारें आपकी कंट्रोल की होगी, सिर्फ 3 तारें आपकी मेन के ऊपर, लाइन, न्यूट्रल से, बाकी लोड खत्म। अगर आउटडोर से इंडोर आ रही होगी सिर्फ फैन के कनेक्शन होंगे। फैन कितने पर चलेगा, 2 3 4 पर, और ज़्यादा हैवी तो नहीं चल रहा होगा। इस वजह से वहाँ पर हम नरम तार यूज़ करते हैं। सारी चीज़ें निकालनी होती है, लोड के हिसाब से आया जो कंट्रोल है उस पर क्या क्या चीज़ें चल रही, कंट्रोल पे क्या जाता आपकी सेफ्टियाँ चल रही होती हैं, या इंडोर का फैन चल रहा था और कुछ नहीं चल रहा। इस वजह से जहाँ भी आप वायरिंग करने चाहें आप देखें, उन्हें बताएं कि मेन वायर आपको इतने mm की या इतने इंचेस की चाहिए और जो कंट्रोल वायर है उसकी लेंथ कितनी है वो मुझे इस साइज का चाहिए। जो आपके विंडो की वायरिंग करते हैं, जिसे विंडो की वायरिंग आती है उसके लिए सिपलेट के सेम वायरिंग है, कोई एक तार इधर से उधर नहीं है, सेम टू सेम वायरिंग है। सिर्फ यहाँ से लाइन न्यूट्रल आपने लेनी है। सारा मैं आपको A to Z सारा समझा देता हूँ ताकि आपके लिए परेशानी ना बने। लाइन, न्यूट्रल, ठीक हो गया। कंपनी ने यहाँ पर लाइन न्यूट्रल पहले लगाई हुई होगी, आपको लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं साथ साथ फॉल्ट भी समझाता जब आप फॉल्ट भी समझना है। कंपनी ने कार्ड के अंदर कनेक्शन कर दिए हैं, आपको कार्ड छेड़ने की ज़रूरत नहीं होती। हम ये ऊपर वाला कवर उठाते हैं, कवर उठा के अभी आपने नीचे यूनिट लगाए हैं, अच्छे खासा एक्सपीरियंस हो गया जो नीचे गए हैं। अब कवर उठाएंगे, यहाँ पर लाइन न्यूट्रल पे तारें लगाकर वो तारें हम मैश कर लेंगे। पहले कितना फासला है उतनी तार काट लेंगे, लाइन को लाइन के साथ मिला देंगे, न्यूट्रल को न्यूट्रल के साथ मिला देंगे। साथ हम पाइपिंग कर देंगे। पाइपिंग करने के बाद
हमने क्या करना है, गैस खोल देनी है तक एक ही चला। कितने की बात होती है, हम इसके 2-2,500 3,000 4,000 का चार्जेस लेते हैं। सिर्फ इंस्टॉल आपने करना है, पाइपिंग करनी है, पाइपिंग करने के साथ आपने कनेक्शन करने हैं। उसके बाद गैस खोल के सिस्टम ये आगे गैस चार्जिंग के जब सेंटी होते हैं, कंपनी किस तरह अंदर कनेक्शन करती है। इसके अंदर मेन रिले होती है, जिसे कहते हैं कंप्रेसर रिले। एक तरफ मेन पॉइंट होता है, दूसरी तरफ आपका कंप्रेसर का पॉइंट होता है। अब इसमें पॉइंट आगे पीछे लग गए, इसमें कोई फर्क नहीं है। फर्क क्या होगा, आपने डिफ़ॉल्ट ये कार्ड खोल दिया है, मेन की तार आपने यहाँ लगाने के बजाय यहाँ लगा दी है, इस जगह से आपने कनेक्शन आउट कर दिए हैं। क्या होगा, आपकी LCD जो है सामने जो डिस्प्ले है वो ऑन नहीं होगा। आप ऑन करेंगे डिस्प्ले ऑन नहीं होगा, इसका मतलब आपकी पावर गलत चलेगी है। आप क्या करेंगे, मेन की तार को इस पॉइंट से उठाकर इधर लगा देंगे, इससे तार उठाकर आगे कर देंगे, आपको मसला नहीं। क्योंकि इसमें एक तार आती है, सीरीज होता है, इसमें पहला नहीं होता, न्यूट्रल फेस नहीं लगता। अब देखिए यहाँ पर मेन आपकी है, ये मेन यहाँ से कंपनी ने निकाली, आपका कोई काम नहीं इसे छेड़ना। ये कंपनी ऑलरेडी कनेक्शन कर चुकी होती है, आपको जब AC देगी ये कनेक्शन अंदर लगे हुए होंगे। न्यूट्रल क्या करती है, न्यूट्रल के अंदर कुछ कंपनियां हराम कॉपी करती हैं, हमें ख़राब करती हैं। यहाँ न्यूट्रल दिए, न्यूट्रल यहाँ से उठाएगी, उठाकर यहाँ देगी। ये इसकी हराम कॉपी होगी जो हमें ख़राब करती है। एक बार मैं ख़राब हुआ हूँ, ये कार्ड के अंदर पावर यहाँ पे नहीं पहुँच रही थी, परेशान हो गया। क्या मसला है, $40 का यूनिट था, कार्ड ले गया उसके पास, उसने चेक किया, वो तो उनका तो हर टाइम काम है, वो तो हर टाइम रोटी पका रहे हैं। तो ऐसी सूरत के अंदर उसने देखा, कहते ये 700 रुपये लगेगा आधे घंटे तक। ठीक है, मैं चला गया, मैं थोड़ी देर तक आया, 15-20 मिनट में वापस आ गया, साथ ही दुकान थी, वापस आ गया, कार्ड दिया उसे दे रही, जिसकी वजह से यहाँ से फेस पास हो गया, यहाँ नहीं आ रहा। तीसरा फॉल्ट रिले फॉल्टी है, जिसकी वजह से आगे करंट नहीं पहुँच रहा। फिर इसका तरीक़ेकार क्या होता है, हम देखते हैं इनपुट पे करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इनपुट पर आ रहा है, आउटपुट पर नहीं आ रहा करंट, तो क्या इशू है। नंबर 1 सेंसर फॉल्टी हो सकता है, थर्मोफिल स्विच का, जिसको IC कमांड देती है, IC कमांड नहीं दे रही, रिले को ऑन नहीं कर रही, जिसकी वजह से ये इशू आ रहा है। दूसरा इशू रिले का इशू आता है, रिले फॉल्टी है। इसके अलावा सिस्टम के अंदर डायोड, कैपेसिटर, अदालत चीज़ें लगी हुई हैं सर्किट के अंदर, ये जिनकी खराबी की वजह से रिले ऑन नहीं हो रही। पहले हम थर्मोफिल स्विच का सेंसर खुद चेंज करते हैं, हम डायरेक्ट दुकानदार के पास नहीं जाते, डायरेक्ट अगर छेड़ते नहीं है, काबिलियत से छेड़ते फिर मसला है। सेंसर हम चेंज करके देखते हैं सेंसर इशू तो नहीं, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। अब इन्वर्टर के अंदर एक प्रॉब्लम आ रही है बहुत ज़्यादा। इन्वर्टर जब हीटिंग से कूलिंग मोड में जब ये लेकर आते हैं तो क्या करता है, मोटर स्पीड ही नहीं होता, जितना जोर मारो मोटर स्पीड ही नहीं होती। अब इसका रास्ता क्या है, सारी गेम इसमें सेंसरों की है। सेंसर को आप थोड़ी सी हीट दें या थोड़ा सा गर्म पानी में रखें, वो अपनी जगह पर दोबारा आ जाता है, दोबारा टेम्परेचर को सेंस करना शुरू कर देता है, ऑटोमेटिक तौर पे खुद ही सेट हो जाता है। ये मेन फॉल्ट है। मोटर जब इन्वर्टर की मोटर स्पीड ना पकड़ रही हो तो मेन इशू सेंसर है, जो कॉइल सेंसर लगाते हैं सामने, उसको चेंज कर दें या उसको हीट एंड कूल दे के, कूलिंग या हीटिंग दे के थोड़ी सी उसको ऑपरेट करेंगे, आपका निज़ाम सेट हो जाएगा। ये एरर बहुत ज़्यादा आ रहा है। अब यहाँ पर अगर फेस नहीं आ रहा, ये इशू है। फिर आपने अगर यहाँ क्लियर नहीं हो रहा, फिर आप कार्ड को खोलें आराम से, जाके कार्ड वाले को कहकर ये प्रॉब्लम आ रही है, फलां एरर आ रहा है, क्योंकि जब कोई चीज़ गड़बड़ करेगी एरर आएगा। हम फिर एरर पे जाते हैं, आपने यूट्यूब पे नहीं जाना, यूट्यूब पे जाएंगे कोई क्लियरेंस नहीं होगी, आपको गूगल पे जाना पड़ेगा। गूगल पे जाएंगे, फिर वहाँ पे आप एरर कंपनी का नाम देंगे, मॉडल नंबर आपने देंगे, मॉडल नंबर देंगे, एरर देंगे कि ये एरर आ रहा है, फिर वो आपको बताएगा कि ये फॉल्ट आ सकती है। तो मॉडल नंबर लाजमी देना है, मॉडल के बगैर गेम नहीं चलती। मॉडल नंबर दें, कंपनी का नंबर दें कि ये नंबर है, तो आपके सामने एरर आ जाएंगे, ये इशू है। फिर दोनों स्टेप को हम देखते हैं, आया हमसे क्लियर होते हैं कि नहीं होते। अगर होते हैं तो ठीक है, नहीं होते फिर और इशू है। मेरे पास एरर कोड थे 14-15 एरर कोड थे, पता नहीं काम मोबाइल में मैंने छेड़ा, सारे के सारे एरर कोड उड़ गए।
करें, मुझे भी चैन नहीं आता काफ़ी ज़्यादा। ये है कि क्या चीज़ ब्लॉक है, फेस ब्लॉक है, न्यूट्रल ब्लॉक है। न्यूट्रल ब्लॉक है तो यहीं से जहाँ कार्ड के अंदर न्यूट्रल आ रही है इसी जगह से न्यूट्रल उठाकर फैन देकर न्यूट्रल जहाँ लगा खत्म हो गया। कार्ड के अंदर न्यूट्रल जाने देनी है इतना, तो पहले कार्ड दो, पहले कार्ड दोगे कार्ड आपका ऑपरेट नहीं होने लगा। कार्ड को न्यूट्रल चाहिए, कार्ड के अंदर न्यूट्रल आई हुई है उसे वहीं रहने देना है, समझ आए कि नहीं। उससे पीछे ये जहाँ कटिंग करते हैं या जहाँ वो न्यूट्रल का टांका लगा हुआ है और टांका उठ रहा है जैसे ये हुआ हुआ है, यहाँ पर कागज की मदद से यहाँ इस तरह टच दे दे, एक तार का टुकड़ा लेकर तार इसके दरम्यान लगाकर न्यूट्रल यहाँ पहुँचा। ऐसा हो कि न्यूट्रल कार्ड की कार्ड है करके ये निज़ाम नहीं चाह रहा, निज़ाम कभी भी नहीं चलेगा क्योंकि आपने कार्ड की न्यूट्रल ही ब्रेक कर दी है, कार्ड आपका ऑपरेट ही नहीं होने लगा। क्यों? इसी से फैन को कनेक्शन जा रहे हैं। इसी तरह बाकी कनेक्शन भी सर्किट्स के अंदर जहाँ पर जैक आपके लगे हुए हैं, सारे सेंसरों के जैक लगे हुए हैं, कंप्रेसर मोटर के जैक लगे हुए हैं, रिले के जैक लगे हुए हैं, काफ़ी सारे जैक दिए हैं। बहुत ये रिले ज़्यादातर डायरेक्ट कनेक्शन में होते हैं, जैक इसका नहीं होता। मोटर का जैक आएगा, स्पीडो का जैक आएगा, सेंसरों के जैक आएंगे, थर्मोस्टेट स्विच के जैक आएंगे। अब ये था कार्ड के कनेक्शन, अंदर के कनेक्शन। आपका काम क्या है? आपका काम ये है, आपने इंडोर लटका दिया, उसके बाद एक तार ली, तार लेकर लाइन को लाइन के साथ मिला दिया आपने और न्यूट्रल को न्यूट्रल के साथ मिला दिया, खत्म तली गई। फिर आपके फैन मोटर लगी हुई है, साथ फैन कैपेसिटर है। फैन कैपेसिटर दो माइक्रोफैरड का है, 3-3.5 माइक्रोफैरड का फैन कैपेसिटर होगा, साथ इसके साथ रनिंग कैपेसिटर लगा हुआ है। साथ आपका कंप्रेसर लगा हुआ है और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। अब लाइन उठाएंगे, लाइन उठाकर रनिंग कैपेसिटर में दे दें, कहीं भी दे दें। इसी जगह से फैन कैपेसिटर और इसके रनिंग में ये इसका स्टार्टिंग हो गया। रनिंग के पहले ही पॉइंट से अपने तार को उठाना है, इसको उठाकर इसकी रनिंग में दे दें और दूसरे पॉइंट से तार उठाकर इसकी स्टार्टिंग में दे दें। उसके बाद आप न्यूट्रल को उठाएं, रेड कॉमन में चली जाएगी, यहीं से आपकी कॉमन। ये 1 टन 1.5 टन की बैरिंग सेम है।